चलिए फिर से मैं हाजिर हो गया बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के सेकेंड लेक्चर। फर्स्ट लेक्चर में मैं बताया था कंपोनेंट ऑफ बिल्डिंग एंड उसको ब्रीफ डिस्कशन किया था। तो देखते हैं कंपोनेंट ऑफ बिल्डिंग। फर्स्ट लेक्चर में मैं बताया था देयर आर 3 टाइप ऑफ कंपोनेंट ऑफ बिल्डिंग। फर्स्ट बताया था सब स्ट्रक्चर, प्लेन एंड सुपर स्ट्रक्चर। तो सब स्ट्रक्चर क्या है? द पार्ट ऑफ बिल्डिंग विच आर बिलो द ग्राउंड लेवल इज कॉल्ड सब स्ट्रक्चर। सब स्ट्रक्चर के पार्ट में आया था एक फाउंडेशन जो है बिलो द ग्राउंड लेवल। ग्राउंड लेवल अर्थन लेवल को कहते हैं, तो अर्थन लेवल से जो बिलो होगा उसको कहेंगे सब स्ट्रक्चर। सब स्ट्रक्चर का पार्ट में ये फुटिंग आया था, एक फुटिंग आया था, फुटिंग। तो फुटिंग क्या है? विच इज द इनडायरेक्ट कांटेक्ट ऑफ सॉइल, जो सॉइल के साथ इनडायरेक्ट कांटेक्ट रहता है, ठीक है। उसके बाद प्लिंथ लेवल आया था, जो एक प्लिंथ ग्राउंड लेवल से एवं कितना 450 mm बताया, 450 mm एवं होता है ग्राउंड लेवल से प्लिंथ लेवल। तो प्लिंथ क्या है? प्लिंथ पहले जानते हैं प्लिंथ क्या है। प्लिंथ क्या है? द पोर्शन ऑफ बिल्डिंग between the ground level and floor level is called plinth। तो plinth क्या कहेंगे? ग्राउंड लेवल से एक फ्लोर लेवल के बीच की दूरी को प्लिंथ कहेंगे, ठीक है। जो प्लिंथ और प्लिंथ लेवल कितना होता है? 450 mm हाइट होता है ग्राउंड लेवल से, मिनिमम 450 mm हाइट होता है। उसके बाद रैम्ड खोआ, प्लिंथ में ही कुछ टर्म दिए थे। पहला प्लिंथ लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे आने के बाद क्या किए? सैंड फिलिंग किए थे पूरे सरफेस को स्मूथ करने के लिए। उसके बाद रैम्ड खोआ या सोलिंग में बताया था। तो रैम्ड खोआ क्या है? इट इज ब्रोकन स्टोन एंड ब्रिक which is rammed with ramming divide to obtain hard and suitable ground। रैम क्या है? रैम खोआ क्या है? जो स्मॉल चिप्स या स्मॉल पार्ट ऑफ स्टोन या ब्रिक को हम क्या करते हैं? रैमिंग करते हैं, थूरते हैं हथौड़ी से या रैमर से। तो उसको क्या बनेगा? वो रैमिंग करते हैं। रैमिंग के बाद आप देखे होंगे कि पीसीसी देते हैं। रैमिंग के बाद हम क्या करते हैं? पीसीसी देते हैं। रैमिंग के बाद क्या करते हैं? रैमिंग करते हैं, स्मूथ करते हैं, फिर वाटिंग करते हैं, उसके बाद पीसीसी करते हैं। तो पीसीसी क्या है? इट इज द मिक्स ऑफ सीमेंट, sand and aggregate in fixed proportion। याद रखिएगा फिक्स प्रोपोर्शनल जुड़ा हुआ होगा। फिक्स प्रोपोर्शनल को क्या कहेंगे? हम पीसीसी कहेंगे। पीसीसी के पहले हम देखेंगे जब हम ग्राउंड लेवल से एवेब देते हैं तो एक डीपीसी देते हैं जो होल ओवर बिल्डिंग पे प्रोवाइड किया जाता है 25 mm। डीपीसी कितना? 25 mm, ठीक। तो डीपीसी क्या है? तो डीपीसी हम किसको कहेंगे? डीपीसी डैम प्रूफ कोर्स। डीपीसी डैम प्रूफ कोर्स। तो ये क्या है? इसको किस लिए देते हैं? ताकि मेरे बिल्डिंग का सुपर स्ट्रक्चर का पार्ट कैपिलरी एक्शन के कारण वाटर लेवल ऊपर ना आ जाए, उसको रोकने के लिए हम डीपीसी प्रोवाइड करते हैं। कितना? 25 mm थिक देते हैं, 25 mm थिक देते हैं। जो किसका प्रोपोर्शनल होता है? जो प्रोपोर्शनल होता है, इट इज द मिक्स ऑफ सीमेंट, सैंड एंड एग्रीगेट चिप। एग्रीगेट
chips, aggregate chips, and informal material, aggregate chips and informal material देते हैं, फॉर्मो मटेरियल, informal मटेरियल देते हैं। तो ये डीपीसी के बाद हम क्या फ्लोर लेवल फ्लोरिंग करते हैं, स्मूथ सरफेस बनाते हैं। उसके बाद मेरा क्या आता है सुपर स्ट्रक्चर। तो सुपर स्ट्रक्चर का पार्ट अब देखेंगे कि सुपर स्ट्रक्चर में मेरा क्या क्या आएगा। तो सुपर स्ट्रक्चर में देखते हैं क्या क्या आता है। फ्लोइंग कंपोनेंट ऑफ सुपर स्ट्रक्चर क्या है? सुपर स्ट्रक्चर, सुपर स्ट्रक्चर, सुपर स्ट्रक्चर। सुपर स्ट्रक्चर में मेरा क्या क्या आ जाएगा? सुपर स्ट्रक्चर का मेन कंपोनेंट मेरा क्या आ जाएगा? सुपर स्ट्रक्चर में मेरा ये वॉल आ जाएगा, सुपर स्ट्रक्चर में आ जाएगा वॉल। फिर क्या आएगा? कॉलम, कॉलम। फिर मेरा क्या आ जाएगा सुपर स्ट्रक्चर में? आरसीसी लिंटर, आरसीसी, आरसीसी लिंटर। आरसीसी लिंटर के बाद क्या आ जाएगा इसमें? फिर ये मेरा डोर, डोर, विंडो, विंडो एंड फ्लोर भी। सुपर स्ट्रक्चर हम क्या कहेंगे? द पार्ट ऑफ बिल्डिंग विच एबव द ग्राउंड लेवल इज कॉल्ड सुपर स्ट्रक्चर। सुपर स्ट्रक्चर क्या कहेंगे? ग्राउंड लेवल से ऊपर जितना भी मेरा कंपोनेंट बिल्डिंग का होगा उसको क्या कहेंगे? सुपर स्ट्रक्चर। ए पार्ट ऑफ, इसको लिख देना, ए पार्ट ऑफ, ए पार्ट ऑफ बिल्डिंग, ए पार्ट ऑफ बिल्डिंग, ए पार्ट ऑफ बिल्डिंग, ए पार्ट ऑफ बिल्डिंग which are above the ground level, which are above the ग्राउंड लेवल। इसको क्या कहेंगे? लेवल इज कॉल्ड सुपर स्ट्रक्चर, सुपर स्ट्रक्चर। इसको क्या कहेंगे? सुपर स्ट्रक्चर। ग्राउंड लेवल के ऊपर जितना भी मेरा कंपोनेंट आएगा उसको कहेंगे सुपर स्ट्रक्चर। सुपर स्ट्रक्चर में मैं सबसे पहले क्या कहा? वॉल। तो वॉल को देखेंगे क्या है, देखते हैं। फिर